तो आज हमें एक ऐसी सर्विस कंप्लेन मिलती है, तो हम निकल जाते हैं कस्टमर के घर की ओर। रास्ते में एक फाटक पड़ता है जहाँ काफ़ी भीड़ थी। वो क्रॉस करने के बाद हम कस्टमर के एड्रेस पे पहुंच जाते हैं, फिर वहां जाके पता चलता है कि कस्टमर घर पे ही नहीं है। तो हम वापस जाने लगते हैं, तभी मुझे रास्ते में याद आता है कि मुझे एक बॉटल रैक भी खरीदना है। बॉटल रैक खरीदने के बाद हम अपनी दुकान की ओर रवाना हो जाते हैं। फिर 2 बजे कस्टमर का फोन वापस आता है कि भाई अभी हम घर पर आ गए, तो आप आ जाओ। तो हम अपना टूल्स बैग लेके वहां रवाना हो गए। वहां जाते ही हमें रास्ते में एक मोर दिखा, तो मोर देखने के बाद हम कस्टमर के घर पहुंच गए। वहां ऐसे तो हम गए थे सर्विस करने, पर पता चला वहाँ फैन मोटर भी खराब है। तो हम कैपिस्टर लगा के पहले फैन उसका चेक कर लेते, उसके बाद कस्टमर से पूछ के उसका मोटर निकाल लेते, फिर हम उसको एकदम अच्छे से सर्विस कर देते और कस्टमर को कल का टाइम देके फिर हम वहां से रवाना हो जाते।